देता हूँ। एक बार की यह बात है, एक छोटा सा कबूतर रोज सुबह आसमान में उड़ान भरने निकलता था। वह गांव और खेतों के ऊपर से उड़ते हुए नई नई जगह देखना पसंद करता था। एक दिन उड़ते उड़ते उसकी नजर रेल की पटरियों पर पड़ी। वहां सूखी जमीन फैली हुई थी। कबूतर ने सोचा, क्यों न यहाँ हरियाली लाई जाए। उसने पास के खेतों से बीज उठाए और उन्हें पटरियों के किनारे गिराने लगा। धीरे धीरे वह रोज वहां पानी भी ले आता। समय बीतने के साथ छोटे छोटे पौधे अंकुरित होने लगे और पटरियों के आसपास हरे भरे पेड़ उगाए। लोग हैरान थे कि जहां बंजर जमीन थी, वहां अब छाया और ताजी हवा है। यह सब उस छोटे से कबूतर की मेहनत का फल था। फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।